अब बारिश तो इतनी नहीं हो रही है बेबी, बादल फट रहे थे, पता है। वाह, हर दिन होती है, हर दिन। नेक्स्ट डे। पापा कहाँ जा रहे हैं? कैलुक्षु पापा कहाँ जा रहे हैं सुबह सुबह? एक्सेल कितना क्यूट लग रहा है यार, इसके उस फेस पे बाल है। जंगल बॉय लग रहा है कसम से, मुंह पे बाल रह जाते, पूरी बॉडी नंगी नंगी। लिटरेटी लेकर आई है दीदी। सो बेबी, हाउ आर यू फीलिंग आफ्टर अ लॉन्ग टाइम? टाइम हो गया। लेट वाली तो आपकी आदत पुरानी है, 10:30। 11 बजे पहुंच चुका। समझ में नहीं आ रहा है इनको क्या हो रहा है, क्या? समझ में नहीं आ रहा है इनको क्या हो रहा है। अरे डरती नहीं है बिल्कुल भी, है काट रही, देखो इसको। घड़ी ले ली अभी चार्जर हटा दे। ऑफिस का कार्ड ले लिया, बच्चों को बाय कर दो, बाय बाय सोना। किसी कर दो, नहीं बाल नहीं आएंगे, छोटे हो चुके हैं बाल। मेरी बाइक क्या, तो मैं भी जाऊंगी ऑफिस, इसको भी ऑफिस निकल। एक्चुअली आ जाओ। यार हम भी ऑफिस जाएंगे। काइली यहाँ पर आओ, ये वाली लिफ्ट आ रही है। मम्मा साथ रहना है, आप मम्मा साथ। बाय बाय टाटा। चलो काइली नो, हाथ हटाओ ना। बाय बाय। बाय बाय। आ जाओ पापा गए, कम। नो काइलू, काइलू देखो ये भाई साहब किसी भी इंसेक्ट्स को डराते रहती है। चलो अंदर चलो, चलो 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 अंदर चलो, अंदर चलो, आओ कम। मम्मा पास आओ, मम्मा पास आओ। एक्सेल काइली मम्मा पास आओ, अभी चलेंगे घूमी घूमी। आओ लीश पहनेंगे, लीश पहनेंगे, जल्दी आओ। एक्सेल लीश पहनो, जल्दी आओ, फिर चलेंगे। काइली क्या दे दो। वो छोटे वाले? हाँ टेबल पे रखे हैं। रुको पकड़, कुछ ना कुछ तो भूल ही जाते हो। फिर से लिफ्ट ना हो गए। अरे तो आप कहाँ पे उतर गए थे? 4th पे? थर्ड पे खुली थी लिफ्ट। देखो इसको भी खाली, ये भी नहीं। और हम बचपन में पता है इनको पकड़ते थे, अब नहीं पकड़ सकते लेकिन। नो नो नो, बाय बाय। बाय बाय। चलो आओ अंदर, मम्मा लीज देगी, कम आओ। कैल्शियम एक्चुअली कम, क्या चाहिए? कैल्शियम क्या जो बोल के लेकर आई थी वो दो ना। कैल्शियम चाहिए, कैल्शियम चाहिए आप दोनों को। इसको देखो हेयर कट के बाद कैसी छोटी सी लग रही है। और इसको देखो शेर, बस फेस पे बाल है इसके, पूरी बॉडी पे हमने कटवा दिया टेल को छोड़ के। गाइज इसको ना बहुत ज़्यादा एलर्जी हो गई थी, बहुत ही ज़्यादा, तो हमने इसलिए इसका हेयर कट करा दिया ताकि इसकी जो स्किन इन्फेक्शन है ना वो ठीक हो जाए। और जिस दिन इसका हेयर कट हुआ था ना उस दिन तो भाई साहब ये पूरी रात नहीं सोई है। संडे को हमने इसका हेयर कट करवाया था, पूरी रात नहीं सोई है बिल्कुल भी। और उससे पहले तो लाइट ही गई थी सोसाइटी में, उस दिन भी नहीं सोई। इसको बहुत गंदी वाली एलर्जी हो गई थी, फिर डॉक्टर ने इसको एलर्जी वाली दवाई देने के लिए बोला जो हम लोग लेते हैं। ठीक है ये हाय गाइज, वेलकम टू माय चैनल एंड वेलकम टू न्यू वीडियो। सो जी गाइज, आज तो निशान गया हुआ है अपने ऑफिस के लिए एंड आप लोगों को राधा अष्टमी की बहुत बहुत बधाइयाँ टू यू ऑल। और गाइज देखो मैंने अपने राधा जी को और अपने लड्डू जी को वहाँ पे बैठाया है, सजाया हुआ है उनको। और यहाँ पे ये लड़की है ना, ये इसको मिठाई खानी है, तब से भौंक रही है कि मुझे मिठाई दो मिठाई दो। नहीं नहीं नहीं, और बहुत बार तो जंप कर चुकी है कि नहीं मेरे को खाना। देखो इसकी नज़र कैसे है, वहीं पे नज़र है इसकी, देखो तेरी मम्मा दे दो।
और गाइस एक और चीज़ बताती हूँ, इसको ना एक्चुअली स्किन इन्फेक्शन हो गया था बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत टाइम से हो रहा था, पर हम लोगों को लगा था कि ऐसी ईचिंग करती है, कुछ ऐसे प्रॉब्लम नहीं है। पर हमने डिसाइड किया था कि हम ना इसका हेयर कट करा देंगे ताकि इसका स्किन इन्फेक्शन जो भी हो उसका जो भी दवाई वगैरह। कायलू नो नहीं, ये बच्चे मुझे ऐसे तंग करते हैं यार, ऐसे तंग करते हैं ये लोग। और ना मैंने आज जो सूट है ना वो बिल्कुल मैचिंग पहना है अपनी राधा जी की ड्रेस के साथ। आप लोगों को दिखाती हूँ थोड़ा जूम करके, रुको गाइस। राधा जी ने भी कलर पहना है, मैंने भी अजीब कलर पहना है, सेम बट फ्लैट। कितने क्यूट लग रहे हैं। और पता गाइस मतलब राधा जी का मेरे लाइफ में ऐसे आना हुआ है कि मैं मम्मी के साथ गई हुई थी अपने लड्डू जी के लिए कपड़े लेने के लिए, और वहाँ पे उन्होंने भैया ने मेरे को दिखाया और देखती मुझे राधा जी बहुत पसंद आ गई। मैंने मम्मी से कहा कि मुझे तो ये राधा जी अपने घर के लिए लेके जानी है। और देखो गाइस मम्मी ने मेरी सब कुछ, राधा जी का सेट, इयररिंग्स, उनकी ड्रेसेस वगैरह सब कुछ मेरी मम्मा ने सिलेक्ट करवाया। लेनी पड़ेगी, पहले मुझे लग रहा था कि इसमें आ जाएंगे दोनों, बट अब लगता है कि नहीं, मेरे को बड़ी वाली लेनी पड़ेगी। और ना मैं वहाँ पे झूला लेने गई थी बट मेरे को झूला नहीं मिला था। मम्मी ने जन्माष्टमी के टाइम पे ना एक लेकर आई थी मम्मी ना, मेरे जो राधा जी कृष्ण जी के लिए जो झूला था ना वो छोटा पड़ गया था, तो मम्मी ने कहा था कि बड़ा लेकर आएंगे। बट वो इतना सुंदर झूला था, इतना सुंदर झूला था, लेकिन वो ना आउट ऑफ स्टॉक चला गया था क्योंकि वो जन्माष्टमी के टाइम पर ही आया था तो मिल नहीं पाया। उन्होंने कहा कि आप नेक्स्ट ईयर आके ही लेना। और देखो गाइस इसको तो अकल है, इसको समझ में आता है कि इसको कैसे बिहेव करना है, लेकिन ये बिल्कुल निकम्मी है, इसको कुछ भी समझ में नहीं आता। और ना मेरा मन था कि ऐसे ना कुछ सामने डेकोरेट करूँ। ये घर इतना बड़ा भी नहीं है और मतलब इतनी सारी चीज़ें है भी नहीं, अभी कुछ समझ में नहीं आता कैसे क्या करना, बट जहाँ पे समझ में आता है थोड़ा बहुत अलग से डेकोरेट करने के लिए कर देती हूँ। और गाइस अभी इतना घर थोड़ा बहुत फैल रहा है बिकॉज मैं ये सूट वगैरह थे मैंने अभी तक नहीं लगाए अपनी अलमारी में। घर से जब से आई थी ना तब से सूट वगैरह रखे हुए थे, तो इनको सही करना है, बेडशीट वगैरह चेंज करनी है गाइस। यहाँ पे पूरा मैस हो रखा है, ये सब सही करना है। और देखो गाइस कैसे पॉटी कर देती है पूरे घर में। और जिनको भी लगता है ना कि 2 डॉग्स पालना ईजी होता है, नहीं ईजी नहीं है ब्रो, बहुत टफ होता है। ये छोटी वाली तो बिल्कुल सीख ही नहीं पा रही कि इसको पॉटी बाहर करनी है। हम इसको लेके जाते हैं बट इसको बिल्कुल भी अकल नहीं है, और बस ऐसे सीधी बन जाती है, बिल्कुल सीधी बन जाती है। और गाइस आई डोंट नो मैं क्यों ऐसे स्पीड में बोलने लगती हूँ। तो और ना मैं एक और चीज़ कोशिश कर रही हूँ कि मैं व्लॉग्स रेगुलर कैप्चर करने की कोशिश करूँ, रेगुलर बनाऊँ, बट कभी टाइम मिलता है कभी टाइम नहीं मिलता। जब टाइम मिलता है तो बना लेती हूँ, जब टाइम नहीं मिल पाता तो नहीं बना पाती। तो वो मुझे लगता है कि वो कंटिन्यूटी नहीं रह पाती है मेरी, बट आई एम गोना ट्राई कि मैं अब रेगुलर रहूँ। बिकॉज मेरे पापा ने ना मुझसे एक चीज़ कही थी कि डू नॉट फॉरगेट द रीज़न वाई यू स्टार्ट समथिंग, और मैं उसी रीज़न की वजह से वापस आई हूँ यहाँ पर। एंड आई एम गोना मेक श्योर कि मैं करूँ, बिकॉज माई फादर ऑलवेज से कि अपने ड्रीम्स को पूरा करने के लिए जो करना पड़े ना करो। लोगों का क्या, वो तो कहेंगे कि ये मत बनाओ, ऐसे मत बनाओ, ये क्यों दिखा रहे हो, वो क्यों दिखा रहे हो, ब्ला ब्ला ब्ला। लोगों का काम है। आप लोगों को मेरे व्लॉग्स अच्छे लगते हैं, आप लोगों को देखना पसंद है तो देखो, नहीं देखना तो इट्स ओके यार, मत करो मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो बस मैं यही बोलूँगी कि जिसको पसंद है देखो, जिसको पसंद नहीं है वो मत देखो। अब बिल्कुल रॉ रखना चाहती हूँ यार, मैं अपने चैनल पे कुछ भी फेक नहीं करना चाहती। ये वो घर पे यार, घर पे जॉब चल रही है, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, घर फैला रहता है 24 घंटा। आई डोंट थिंक कि हर किसी का घर साफ रहता है। हाँ रहता है घर साफ, लेकिन मैं अकेली हूँ यार, मुझे पूरा घर देखना पड़ता है। तो जाहिर सी बात है कि जब मेरे को टाइम मिलता है मैं करती हूँ, जब सही लगता है मेरे को, जो टाइम सही मिल लगता है कि हाँ अब मैं काम कर सकती हूँ तो मैं करती हूँ ना, क्योंकि मेरे लिए ऑफिस ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जहाँ से मेरा घर चल रहा है मेरे लिए वो इम्पॉर्टेंट है। मैं अगर उस चीज़ को इग्नोर कर दूंगी, अब देखो यहाँ पे बैठे बैठे सो गई लड़की। तो बस ये है कि जब मुझे टाइम मिलता है मैं करती हूँ। निशांत भी करता है, बट वो ये कि लड़के ज़्यादा काम नहीं करते हैं। ज़्यादातर लड़कों को मतलब ये कि मूड के ऊपर डिपेंड करता है, मन करेगा तो कर लेंगे, नहीं होगा तो नहीं करेंगे। बट हाँ निशांत करता है फिर भी, बट ज़्यादा मैं ही करती हूँ। तो अभी मैं सोच रही हूँ कि जल्दी से मैं इस रूम को सही करूँ, मुझे सारे कमरे सही करना है, बट मेरा ऑफिस भी है। तो अभी मैंने फ़िलहाल अपना, आज मेरा फास्ट भी है तो मैंने अपने अभी तक अपना फास्ट नहीं खोला है। मैं जल्दी से चाय बना के बनाना खाऊंगी। तो बस यही है कि मैं अपना फास्ट खोलती हूँ, उसके बाद मैं ऑफिस का काम करती हूँ। फिर जब टाइम मिलेगा, आई डोंट नो कि आज मैं पूरा क्लीन कर पाऊँगी नहीं कर पाऊँगी, बट आई डोंट नो। फास्ट में जो चाय होती है ना ये बहुत टेस्टी लगती है हर दिन और दिन के कंपैरिजन में। जबकि मैंने कम बनाई है, मैं बहुत ज़्यादा चाय पीती हूँ, बट मैंने सिर्फ अपना जो नॉर्मल कप है ना, अपना एक जो कप है वो पिया है। ये तो अगर मैं अपने घर पे होती ना तो मैं वो बड़ा वाला जो कटोरा होता है ना उसमें मतलब उसमें डाल के पीती। और ये यार चाय के शौकीन है हम लोग, तो चाय वगैरह पीते हैं। तो अभी देखो मैं ठंडी करने के लिए इसको अपनी कटोरी में डाल के पी रही हूँ। और इसका कलर देखो गाइस कितना अच्छा है। जैकरी की चाय है, बहुत टेस्टी है, बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया। इसको पी के ना
पता नहीं यार, आप लोग मुझे बताना, जब तक चाय नहीं पीते आप लोगों के सर में दर्द रहता है क्या? ऐसी एडिक्शन मुझे कभी कभी होती है, कभी कभी नहीं होती है। कभी कभी जब मैं छोड़ देती हूँ तो छोड़ देती हूँ, पर कभी कभी ऐसा होता है कि यार पी ले, मतलब है। और देखो गाइस, यहाँ पे मैं चाय पी रही हूँ, यहाँ पे ये औलाद यहाँ पे आके बैठी हुई है, यहाँ पे ये औलाद आके बैठी हुई है। देखो इसका सर। अब कोई इंसान कैसे रहे, मतलब मी टाइम नहीं हो पाता हमारा, मेरा निशान को कोई मी टाइम नहीं है, हमारा ही है। हम लोग अपने बच्चों के साथ ही रहते हैं, ये हमारा मी टाइम है। मुझे अपने हाथ की चाय बहुत पसंद है, मेरे हस्बैंड को मेरे हाथ की चाय बहुत पसंद है। इसको पूरा प्यार चाहिए। देखो क्लमजी मी गिराई देती हूँ। और इतना अच्छा सूट है ये, आज फर्स्ट टाइम पहना है, इसमें भी चाय गिर गई। इसको ड्राई क्लीन के लिए रखना पड़ेगा मेरे को। वही तो, थैंक यू यार। देखो मैंने इतना तो कर दिया कि ये रूम हो चुका है क्लीन। बेडशीट वगैरह मैंने जो चेंज करनी थी वो कर दी है। कॉल किसका आ रहा है, एक मिनट। बेडशीट वगैरह चेंज कर दिया। और मैंने ब्लैंकेट्स वगैरह भी वॉश करी है क्योंकि मेरे को बहुत डस्टी लग रही थी। तो ये वाली थोड़ी सी रह रही है, ये अभी सूख रही है। बाकी सोफ़े के जो कवर वगैरह है वो मुझे वॉश करने हैं। कुछ कपड़े हैं जो कि मेरे को भी निकाल के रखने हैं। तो घर तो हो चुका है, और बस जो कपड़े मेरे को रखने थे अपने बेड वगैरह में। यहाँ पे क्या है ना कि यहाँ पे सिर्फ 2 ही अलमीरा है, एक ये वाली अलमीरा है और एक उस रूम में जो कि दूसरे वाली रूम है जो कि बहुत ही छोटी है। तो ये होता है कि मैं अपने एक जो कपड़े हैं ना वो ज़्यादातर बेड में ही रखती हूँ यार। और अभी निशांत का फ़ोन आया था कि वो भी आने वाला, और मेरे इस नालायक ने कुछ भी नहीं खाया, कुछ भी नहीं खाया। हाथ से भी खिला रही तो भी नहीं खा रहा। और ये ना बहुत ज़्यादा वो है यार, इसको हैंड फीडिंग ही करनी पड़ती है ना। मेरी जिम होती है बट मैं आज अपनी जिम नहीं गई हूँ बिकॉज़ मेरी जो क्लासेस होती है ना वो बिकॉज़ मैंने मिस कर दी थी अपनी 2-3 क्लासेस अभी कल्ट की। तो उसमें ना मेरा नो शो आ रहा था। और कल्ट में ये होता है कि अगर आप कोई क्लास मिस कर देते हो ना तो आपकी क्लासेस फिर 3-4 दिन के लिए वो ब्लॉक कर देते कि आप कोई भी क्लासेस ले नहीं सकते। तो मेरी योगा की क्लास होती है यूजली शाम को, तो मैं नहीं जा सकती उसके लिए। बाकी ये था, योगा के बाद मैं थोड़ा बहुत कार्डियो करती हूँ। तो मैंने कहा यार आज फास्ट है, आज कुछ भी नहीं खाया, सिर्फ चाय पिया और एक एप्पल खाया था। तो मैंने सोचा कि नहीं यार आज मैं जिम रहने देती हूँ, आज का ब्रेक हो जाएगा। और अभी निशांत आता है तो निशांत के लिए सैंडविच वगैरह बनाती हूँ और जल्दी से इस घर को समेटती हूँ जो बाकी का काम रह रहा है। फिर उसके बाद मुझे अपना ऑफिस का काम भी लेके बैठना है, क्योंकि ऑफिस का काम करने के बाद जब मैं यहाँ पे अपना काम करने लगी ना घर का, तो मैं उसके बाद फिर मैंने ऑफिस का काम देखा ही नहीं है। मुझे अभी अपना ऑफिस का काम भी देखना है। तो चलो गाइस, मैं जल्दी से थोड़ा बहुत काम जो रह रहा है मेरा ये कर लेती हूँ। और आई एम सक्सेसफुल कि मतलब मैंने जो चीज़ें करनी थी वो कर दी मैंने। बस यही है, जल्दी से थोड़ा बहुत जो काम है वो करती हूँ। निशांत के लिए सैंडविच बनाती हूँ निशांत के आने से पहले, और फिर अपना ऑफिस का काम लेके बैठूँगी। और रात को फिर फास्ट खोलेंगे और जो भी मैं बनाऊँगी सब आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। फ़िलहाल मैं सोच रही कि मैं जल्दी से आलू छील लेती हूँ, उसमें टाइम लगेगा। ओके गाइस बाय। बॉयल हो चुके हैं, अब इनको जल्दी से छीलती हूँ और उसके बाद निशांत के लिए सैंडविच बनाने की तैयारी करती हूँ। गाइस निशांत आ चुका है, बच्चे देखो कितने पागल हो गए हैं। आज सुबह इसकी उंगली आ चुकी है, तब भी बेवकूफ ना पागल एक नंबर की। याद करो पहले बच्चों को। Did you miss them? Did you miss them? Did you miss them? याद आई इनकी याद आई, इनकी मम्मा की भी याद आई। इन्हीं की आई है ना, बस इन्हीं की तो आई थी, मम्मा की नहीं आई ना इनकी।
तुम जिम क्यों नहीं गई है बताओ पहले मुझे। हाँ, जिम क्यों नहीं गई? मेरी क्लासेस कैंसिल हो गई, दिखाऊं इसमें? मैं फिर क्या करती कार्डियो वगैरह भी, मेरे को मैंने कुछ खाया भी तो नहीं है ना, फिर मेरे को आके भूख लगती जिम से, इसलिए नहीं गया मैं। मेरी जो क्लासेस थी ना वो नो शो में आ रही है, क्योंकि मेरी 2-3 क्लासेस मिस हो गई थी ना उसकी, तो ऐसे हो जाता है। तो ऐसी हुआ तो अभी बेबी इनको उनकी जगह पे रख देना, उनकी जगह पे रख देना प्लीज, रिक्वेस्ट है। हाँ, आप ही के बारे में पूछा, ऐसी मैंने बोल दिया। अच्छा, अरे मैं कितना गंदा हूँ, मैंने अब पूछा। इंदु। जब उन्होंने पूछा ना और इंदु कैसी है, हाँ। तो मैंने उन्हें बताया, मैंने कि इंदु ने सबसे पहले यही पूछा मेरे ऑफिस पहुंचते कि ये सर कैसे हैं। कह रहे और देख मैं कितना गंदा हूँ, आधा दिन निकल गया उसके बाद मैंने पूछा ही बात है। क्या मुझे मैं तुम चिंची खाएगा, चिंची खाएगा। इसने बहुत चीजें खा ली लेकिन खाना नहीं खा रहा है ये। लेडी प्रसाद लगना। चीजें तो बहुत खा ली, इसने खाना नहीं खाया अभी तक एक बार भी। इसको खाना खिला देना, उसको देखो अपनी हड्डी ले लेके कर। बेबी इसने तो हद ही कर दी। यहाँ पे कान्हा जी और राधा जी बैठे ना ऊपर उछल उछल के कि मुझे मिठाई दे दो, मुझे मिठाई दे दो। बेबी देख लेना, अगर खाना खा ले तो खाना खिला देना इसको। अभी मैंने बेबी को चाय बना के दी है, बेबी के लिए सैंडविच। बेबी कैसी है? बहुत बढ़िया। एक बार म्यूट करो टीवी को। आपको आलू सैंडविच अच्छी लगती है? नहीं। हाँ, तो आप क्यों खा रहे हो? क्योंकि मैं बहुत बढ़िया बनाई है। मैं सच्ची बता रही हूँ गाइस, मैं अपनी तारीफ के लिए नहीं बोल रही, बट निशांत को ना आलू वाली चीजें ज्यादा पसंद नहीं है। आलू के परांठे, आलू के सैंडविच तो बिल्कुल भी नहीं। आलू के सैंडविच तो बिल्कुल भी नहीं, बट निशांत मेरे हाथ से खा लेता है। आपको अच्छे लगते हैं मेरे हाथ के? तुम बिल्कुल ऐसे बनाती हो ना, लेकिन मुझे पसंद है। वैसे तो मुझे पसंद बिल्कुल नहीं है, पर मैं आलू जैसे बहुत मिनिमल होने चाहिए वैसे ही। अच्छा, हरी मिर्च बिल्कुल छोटी छोटी पीस में आनी चाहिए, वैसी है। ओए होए, ज्यादा मसाले नहीं होने चाहिए, वैसी है। पक्का अच्छी है। थैंक यू। वेलकम। यहाँ पे दोनों औलाद अपने पापा के पास आ गए हैं कि कहाँ थे, तो वो दोनों आती भी आपके पास आके सो गए। उसको देखो और इसको देखो, ये भी सो गया, ये भी सो गया। अच्छा उठ गए, सॉरी सर, वो तो सो रही है मोटी। चलो अब आप ये खा लो। और यहाँ पे निशांत एक सीरीज देख रहा है। कौन सी सीरीज है इसका नाम बताओ? कैसी मूवी है, क्या सीरीज है? तनाव। गाइस मैंने भी इसका एक ही पार्ट देखा, अच्छी है, पर आप देख सकते हो। हाँ मेरा रानी। हाँ ज्यादा कोई बढ़िया नहीं है, ठीक है, चलो आप एंजॉय करो। फिर उसके बाद मार्केट भी जाना है बेबी, थोड़ी बहुत सब्जी लेने के लिए, ठीक है? ये कौन है? ये शीशे में देख रहा हम सबको। एक्शु, वो कौन है फिर? वो कौन है? और ये कौन है? काइली है? ये कौन है? एक्चु है? बनाएंगे। चलो गाइस शॉर्ट। सो जी गाइस, मेरे को अपने फ्लोर से चांद नहीं दिख रहा है, तो मैं ऊपर छत पे जा रही हूँ और लग रही बिल्कुल। इग्नोर दिस। और ना गाइस पता है मूड ऑफ हो चुका है, आपको आगे बताते हैं क्या हुआ। ऊपर छत का खुला हुआ नहीं होगा, छन की आवाज आ रही है। गाइस पता है छत पे छन की आवाज आ रही थी, मेरी आवाज। डर गई यार, डर गई मैं बहुत बुरी तरीके से। ओह गॉड, सही में तो बहुत खतरनाक था। अभी ट्राई करते हैं, निशांत अगर मेरे साथ चलेगा। वो डर गई भाई, तो छन की आवाज़ थी। मैं ऊपर तक जा भी नहीं पाई। छन ये आवाज़ यहाँ तक भी आ रही है। आप यहाँ पे खड़े हो, आपको छन की आवाज़ आ रही है? आ रही है? हाँ बेबी, मैं 12th फ्लोर तक गई, मेरे हट्टी पट्टे को लगा। ये आवाज बहुत तेज आ रही थी 12th फ्लोर पे। हाय मैं जान निकल गई थी मेरी, पता है? वहाँ पे भी आ रही है ना? सोचो मैं 12th फ्लोर पे गई हूँ, बिल्कुल अंधेरा।
तुरंत आई बेबी मेरी जान निकल गई। एक्शु, एक्सेल, यहाँ पर आओ। बेबी मेरी जान निकल गई। जंगल बॉय बिल्कुल है ना। बेबी कितने, बेबी सोचो आपको अभी आ रही है छन छन की आवाज़। मैं चली गई 12th फ्लोर पे, बेबी अंधेरा था वहाँ पे, तो आंटी वगैरह कोई भी अपना गेट खोल के नहीं बैठी थी। सोच रही खुद कूद के जा रहा है। मेरी हड्डी पट्टी कुल हो गई बेबी। मैं बस ऐसे इतनी गई, यहाँ से यहाँ तक गई, मैंने ऐसा देखा, मैं भाग कर बेबी मेरी जान निकल गई। थोड़ा सा गेट खुला हुआ था हल्का सा, मेरी जान निकल गई है ना। किस चीज़ की आवाज़ है ये? चलोगे सच में? बेबी जान निकल जाएगी। नहीं, थोड़ा सा खुला था, मैं भी शायद खुला होगा। देखो यहाँ पे किनकी लड़ाइयाँ चल रही है। और यहाँ पे मैं निशांत के लिए पनीर की भुर्जी बना दी है। इनकी देखो लड़ाइयाँ, इसने उसके कान पकड़ लिए। काली देखो आप कैसे लग, ओए ओए, नो एक्सेल, नो एक्सेल, एक्सेल, एक्सेल। गंदी बात, ईयर नहीं काट दे दूसरे का।